वेलकम बैक टू द चैनल गाइस। तो आज हम लोग अपना हंटर का चेन क्लीन और चेन लूप करने वाले हैं। तो मैं आज आपको दिखाता हूँ कि कैसे आप घर पे बिल्कुल इजीली बिना ज़्यादा कॉस्ट लगाए, मतलब आपको सर्विस सेंटर के बिना ही आप घर पे चेन क्लीन कर सकते हैं। तो घर पे चेन क्लीन करने से पहले कुछ दो चार चीज़ों का ध्यान रखना है। तो चेन गंदी होती है तो हाथ गंदे हो जाएंगे। तो मैंने क्या किया है, मेरे पास ये पॉली वाले ग्लव्स हैं। ठीक है, आप भी किधर से ले सकते हो, मेडिकल स्टोर से, या तो चाहे तो आप जो आपका मेडिकल वाले ग्लव्स होते हैं वो भी आप ले सकते हो, जिससे आपके हाथ गंदे ना हो, वरना वो बहुत गंदा होता है, ग्रीस लग जाती है, बहुत देर में निकलता है फिर। तो मैं आपको दिखाता हूँ चेन की क्या हालत है। तो अभी आपको चेन क्लीन करने के लिए एक ऐसा एक ब्रश चाहिए रहेगा। तो ये जो ब्रश आपको ऑनलाइन मिल जाएगा, अगर आप चेन ल्यूब चेन क्लीन अगर आप ऑर्डर करते हो तो आपको ये ब्रश ऑनलाइन मिल जाएगा। और मैंने अभी यहाँ क्या लिया है, मेरे पास यहाँ एक काफ़ी पुराना डीजल है, और कुछ आपको कपड़ा चाहिए जिससे कि आप चेन क्लीन कर सको बाद में। तो अभी हम देखते हैं कैसे कैसे होगा। तो आप गाड़ी को न्यूट्रल कर लो। तो अभी क्या आप क्या करो, घर अगर आप घर के फर्श पे कर रहे हो तो नीचे आप कुछ न्यूज़पेपर लगा लो, या यहाँ पे कुछ गत्ता वत्ता कुछ लगा लो। और अगर आप बाहर कर रहे हो तो बाहर में ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। और मैं तो इस टाइम क्या है, मैं अभी घर के बाहर रोड पे कर। तो आपको हमेशा जब भी चेन क्लीन करना है ब्रश से, तो आपको टायर जो है वो हमेशा आगे की तरफ नहीं, आपको पीछे की तरफ घुमाना है, जिससे कि आपकी इसमें फिंगर ना आए। ठीक है, मैंने बहुत सारे ऐसे केसेस देखे हैं, सुने हैं, जिसमें लोगों की उंगली इसमें फंस जाती है तो उंगली कट जाती है। तो थोड़ा ध्यान से करना, ठीक है। तो अभी हम क्या करते हैं, इसमें थोड़ा सा डीजल डालते हैं पहले। डीजल से थोड़ा सा इसको थोड़ा गीला करते हैं, क्लीन करते हैं। तो आपने थोड़ा सा ऐसे चेन थोड़ा गीला कर लेना है। फिर इसको उल्टा वापस टायर को उल्टा घुमाते हुए मैं इसका स्टैंड हटा लेता हूँ, जिससे कि मेरे हाथ पे ना लगे। तो जैसे मैंने अभी डीजल यूज़ किया है, आप घर पे आपका चेन क्लीनर भी यूज़ कर सकते हो। तो मैं क्या करता हूँ कि पहले डीजल से उसको क्लीन कर देता हूँ हमेशा, ये चेन को। उसके बाद फिर मैं चेन क्लीन से फिर मैं इसको साफ करता हूँ उसके बाद। तो जिससे ये प्रॉपरली क्लीन हो जाता है। चेन भी थोड़ी लूज हो रही है, बस सर्विस इंटरवल ऑलरेडी हो गया है। तो मैं कुछ दिनों में सर्विस कराऊंगा सर्विस सेंटर पे। अभी चेन अगर प्रॉपरली आपकी वो नहीं हुई है, डीजल से गीली, या रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप देख लो आपको कितना चेन क्लीनर इस पे डालना है, जब तक आपकी चेन क्लीन ना हो जाए।
तो अभी अपने देखा चेन अपनी थोड़ी वेट हो गई है। ठीक है, 1-2 मिनट छोड़ते हैं, फिर इसको एक कपड़े से क्लीन करते हैं। ठीक है, तो अपना आप देख लो आपको किस हिसाब से आपको करना है। मैं फिलहाल डीजल से कर रहा हूँ, तो आप चाहे तो डीजल से पहले इसका थोड़ा सा ग्रीस व्रीस या ऑयल निकाल लो, या जो पुराना लुब्रिकेंट है, उसके बाद आप इस पे चेन क्लीनर से प्रॉपरली क्लीन कर सकते हो। ठीक है, तो अभी मैं थोड़ी देर छोड़ता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ नेक्स्ट। तो अभी नेक्स्ट क्या है, हमने कपड़ा ले लिया है, 1-2 मिनट हो चुका है चेन को छोड़े हुए। तो मैंने एक कपड़ा ले लिया है, ये मैंने इससे पहले भी यूज़ किया था, अभी मेरे को थोड़ा बहुत साफ दिख रहा था, तो मैं सोचा फुल यूटिलाइज करके उसके बाद इसको थ्रो ऑफ करूँगा। तो मैं देख इसको देखो आप कैसे करना है। तो जैसे मैंने बताया था आपको, ये उल्टा घुमाना है। ठीक है, तो उल्टा मैं, अब ऐसे उल्टा घुमाओ थोड़ा, चेन को ऐसे पोंछ लो। ठीक है, फिर ऐसे थोड़ा सा घुमा लो आप। तो अभी क्या है, ये थोड़ा सा पहले से कंपैरेटिवली क्लीन हो गया है। तो अभी मैंने इसको थोड़ा सा क्लीन कर लिया है। तो अब मैंने दोबारा से एक बार थोड़ा सा इस पे चेन क्लीनर डालता हूँ। तो भाई मैं चेन क्लीनर ले लिया है। तो मैं किसी ब्रांड का अभी वो नहीं कर रहा हूँ कि आपको कौन से ब्रांड का यूज़ करना चाहिए, चेन ल्यूब या चेन क्लीनर। आपको जोन सा अच्छा लगे आप वो यूज़ कर सकते हो। तो मेरे को बहुत ज़्यादा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी, क्योंकि चेन ऑलरेडी मेरी काफ़ी क्लीन हो गई है। ये ब्रश गंदा हो जाता है क्लीन होने, गंदा चेन साफ करने से। तो मैं इस ब्रश को थोड़ा सा पोंछ ले रहा हूँ, ताकि मैं थोड़ा सा और एक बार। तो आप देख सकते हैं अपनी चेन प्रॉपरली क्लीन हो गई है। ठीक है, तो अभी ये थोड़ा पोर्स वोर्स में आपको लगेगा कि यहाँ पोर्स में थोड़ा रह गया है, तो थोड़ा भी प्रेशर वॉश कराऊंगा मैं इस पर। तो प्रेशर वॉश से ये सब गंदगी जो है निकल जाएगी, जो थोड़ी बहुत रह गई है। ठीक है, तो अभी अब थोड़ी देर में इसको थोड़ी देर ऐसा छोड़ देता हूँ अभी। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ चेन ल्यूब करने का तरीका।
तो अभी अपन लोग देखने वाले हैं कि चेन ल्यूब कैसे होगा। तो मैंने क्या किया है, बाइक स्टार्ट कर ली है। बाइक स्टार्ट करने के बाद मैं आपको बताता हूँ नेक्स्ट ऑप्शन क्या है। तो मैंने अभी एक ये कार्टन ले लिया है, मतलब ये यूज़ नहीं है। और मैंने क्या किया, गाड़ी को स्टार्ट करने के बाद मैं इसको डाल दे रहा हूँ फर्स्ट गियर पे। ठीक है। फर्स्ट गियर पे डालने के बाद मैंने कार्टन लगा लिया, जिससे मेरा अपना ये जो है एलॉय वो गंदा ना हो। इसको मैंने ऐसे लगाया साइड में। तो ये मैंने इसको काफ़ी अच्छे से दबा के और कर दिया है। ठीक है, तो ये प्रॉपर तरीका है चेन ल्यूब करने का। तो सी इन दी नेक्स्ट ब्लॉग गाइस।